डिलीवरी के बाद नई मम्मियों के लिए बहुत जरूरी होता है गर्म, हल्का और पोषण से भरपूर खाना। यह सूप सूजन कम करने में मदद करता है, जोड़ों की जकड़न को घटाता है और शरीर को अंदर से गर्माहट देता है। कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आप इसका क्वांटिटी थोड़ा ज्यादा भी रख सकते हैं। उससे आपका शरीर का सूजन और आपका ब्रेस्ट फीडिंग में भी ये बहुत ही हेल्प करता है। आपका मिल्क प्रोडक्शन भी बहुत ही अच्छे से होगा। पूरा देखने के लिए नीचे दिए गए प्ले बटन को क्लिक करें या प्लेलिस्ट में जाकर देख लें।